कार स्टार्ट करते ही आपको चिक चिक सी आवाज़ आती है। तो ये एडलर के ऊपर वाले मैं कवर को खोल रहा हूँ। ये ऊपर वाले कवर को जैसे ही आप खोलोगे ना, यहाँ पे आपको 13 mm का एक नट मिलेगा। 13 mm का नट को आपको 2-3 चूड़ी लूज कर लेना है और नीचे में एडजस्टिंग वाले बोल्ट है। आप इसको जितना चाहो उतने अपने जगह से में कर सकते हो सेट, यानी बेल्ट को अपने हिसाब से टाइट कर सकते हो जितना में आपको टाइट करना है। तो मैं ये लूज करके ये बेल्ट को दिखाता हूँ कि किस तरह से ये लूज होगा। पहले तो मैं ओपन कर रहा हूँ और ये देख रही है, ये पेचकस के हेल्प से मैं आपको दिखाऊंगा कि बेल्ट अपना कितना लूज हो चुका है। ये देखिए, ये देखिए बेल्ट लूज हो चुका है। तो आप इसे टाइट करोगे तो एडजस्टिंग जो बोल्ट है वो ऊपर की ओर जाएगा और लूज करोगे तो नीचे की ओर आएगा। तो आप अपने हिसाब से बेल्ट को टाइट कर सकते हो इस एडलर के हेल्प से। और आप जब भी कार स्टार्ट करोगे ना, तो जो आवाज़ था वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। ट्राई करके देखो।